ये 3 एनिमल फैक्ट सुन के आपका दिमाग लिटरली उलट जाएगा। फैक्ट नंबर 1, ऑक्टोपस के 3 हार्ट्स होते हैं और जब वो स्विम करता है उसका एक हार्ट काम करना ही बंद कर देता है। मतलब अगर ज़्यादा स्विम करे तो थक के मर भी सकता है। फैक्ट नंबर 2, स्लॉथ्स इतने स्लो होते हैं कि उनकी बॉडी पर एल्गे उगने लगती है और इसी से वो जंगल में इनविजिबल हो जाते हैं, बेसिकली वॉकिंग प्लांट। फैक्ट नंबर 3, फ्रॉग्स अपने स्टमक को बाहर निकाल के वॉश करते हैं, लिटरली अपनी पेट की सफाई हाथों से करते हैं। इनसेन। अगर और शॉकिंग एनिमल फैक्ट्स चाहिए तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब करना मत भूलना।